Good morning, dear friends. Today, once again, we will start with our topic, light, reflection and refraction. In that, last lecture, we have studied about the reflection of light and how we will get the deviation when we will move the mirror with some angle. So today, we will start with the new stuff, that is spherical mirrors. Aaj tak humne padha about plane mirrors. How the laws of reflection are valid in plane mirrors, then how we can get the different angles of rotation of the mirror, and then how we get the angle of deviation, etc. So mirror ke liye jyada kuch nahi, yahi hai. Lekin if you go for some different type of mirrors, they are called as spherical mirrors. So spherical mirror, they can be categorized into two types. One is convex mirror and another is concave mirror. So let us go for studying the spherical mirrors. Suppose let me draw one circle. Let me draw one circle. And after that, we will analyze what is that. So I have drawn this circle in front of you. Now, suppose if I have to consider this as a mirror, then either I can silver it from inside or I can silver it from outside. Suppose I have silvered it from inside, from outside. So here I will show you, okay? Or here also I may show you. So I have got the surface to be concave. इसको बोलेंगे हम concave. From this side we will see. और suppose इसको मैंने अंदर से silver किया. If I will silver this from within inside, then this surface will be considered as convex. So it is concave spherical surface isko bolenge hum convex spherical surface. So theek hai, ye ban gaya mera concave spherical surface, ye ban gaya mera convex spherical surface. तो ऐसे ही अपना मिरर बनता है, ये बन गया कॉनकेव मिरर, तो इसको बोलेंगे हम कॉनकेव मिरर और इसको बोलेंगे हम कॉन्वेक्स मिरर. इसको क्या बोलेंगे हम? कॉन्वेक्स मिरर. सो बोथ ऑफ द मिरर्स आर इन फ्रंट ऑफ यू. सो दीज आर द टाइप ऑफ spherical mirrors. So one by one we will try to study that. So पहले हम सीख लेते हैं concave mirror. हम क्या कर लेते हैं, यही circle use करते हैं. So first one, concave mirror. What we'll study? Concave mirror. Now, suppose I have taken this part of the mirror
I have silvered it from here. So in order to show you, I will make it somewhat bright. Bright means I will not bright, dark. I'll make it dark. Okay. So this is my concave mirror. So they are curved from inside and polished, into bracket silvered, from outside. So they are curved inside and polished from outside. इसको बोलते हैं कॉनकेव स्फेरिकल मिरर, कॉनकेव मिरर। तो इसका किसी भी मिरर का आपको प्रॉपर्टीज जानना है तो क्या करते हैं हम, उसको उसके सब जो डेफिनेशन है, तो इंपॉर्टेंट डेफिनेशन इसका निकाल लेते हैं। ये डेफिनेशंस आपको कॉन्वेक्स और कॉनकेव के लिए सेम रहेगा, तो कॉन्वेक्स और कॉनकेव के लिए सेम रहेगा। ओके, ये जो सेंटर है इसको बोलते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो पहला डेफिनेशन, सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो हम क्या करते हैं, नॉट ओनली फॉर कॉनकेव मिरर बट ऑल्सो फॉर कॉन्वेक्स मिरर, फॉर बोथ I will not call it as a concave mirror, convex mirror. I will call it as a spherical mirror. So, center of spherical surface of which the given mirror is a part. It's called center of curvature. कैसा बोलेंगे उसको? It is the center of the spherical surface of which the given mirror is a part. अपना दिया हुआ मिरर जिस sphere का part है उस sphere के center को हम क्या बोलते हैं? Center of curvature. Let me repeat. The given mirror, the spherical surface, center of that spherical surface of which the our mirror is a part is called as center of curvature. तो फिर से उसको दोहराते हैं, that definition, center of curvature क्या बनता है? It is the center of the spherical surface of which the given mirror is a part. Is a part, not is a part. Given mirror, जिसका part है उस spherical surface के center को हम क्या बोलते हैं? Center of curvature. दूसरा, radius of curvature. Second definition बनाते हैं, radius of curvature. Okay. अभी आपने अगर कॉन्वेक्स भी लिया तो उसके लिए सेंटर ऑफ कर्वेचर वही बन जाएगा। तो नेक्स्ट व्हेन आई विल टेक योर कॉन्वेक्स मिरर एट दैट टाइम आई विल नॉट टीच दिस वंस अगेन, आई विल ओनली अगेन वन बाय वन आई विल टेल यू द डेफिनेशंस क्या क्या है, वो सेम है। तो ये डेफिनेशन किसी भी कॉनकेव के लिए, कॉन्वेक्स के लिए ऐसा डिफरेंट नहीं रहता है, दे आर कॉमन फॉर स्फेरिकल मिरर्स। क्या ध्यान में रखना है आपको, दे आर कॉमन फॉर स्फेरिकल मिरर्स। कौन सा भी स्फेरिकल मिरर आप ले लो उसके लिए वो डेफिनेशन कॉमन बनते हैं, उसके लिए कुछ अलग नहीं बनता है। बेटा ध्यान दे थोड़ा, आर यू गेटिंग माय पॉइंट? ओके, नाउ रेडियस ऑफ कर्वेचर सेम, उसको आर से डिनोट करते हैं, सेम रेडियस ऑफ स्फेरिकल surface of which same the given mirror is a part
is called radius of curvature. इसको बनाते हैं एक ऐसा एक हॉरिजॉन्टल लाइन बना के लेता हूं मैं, थोड़ा इधर गया ना सेंटर, इधर इधर लेते हैं, बराबर होना चाहिए ना, तो बन गया ये सी और इसको बोलते हैं हम आर। क्या बोलेंगे इसको? आर। ये जो डिस्टेंस है इसको बोलेंगे आर। तो फिर से बनाते हैं डेफिनेशन। डेफिनेशन कैसे बनेगा? जो अपना मिरर है उसका जो स्फीयर है हाइपोथेटिकल होता है, ये सब होता है, ये हाइपोथेटिकल होता है। इसको ऐसे डॉटेड से भी दिखाया तो चलता है आपने, मतलब मैंने उसको कंसीडर किया है, वो स्फीयर एग्जिस्ट नहीं करता है। ये आपको दिखाने के लिए, ज्योमेट्रिकली आपको सिखाने के लिए मैंने इसको ऐसा दिखाया है, ये स्फीयर एग्जिस्ट करता नहीं है, आपको खाली उसको हाइपोथेटिकली मानना हो। तो डेफिनेशन कैसा करेंगे? द रेडियस ऑफ द स्फेरिकल सरफेस, रेडियस ऑफ द स्फेरिकल सरफेस ऑफ विच अवर गिवन मिरर इज अ पार्ट इज कॉल्ड एज रेडियस ऑफ द कर्वेचर। ओके, तो सिंपली अपना मिरर जिस स्फेरिकल सरफेस का पार्ट है उस स्फेरिकल सरफेस की जो रेडियस है उसको बोलते हैं रेडियस ऑफ कर्वेचर। द रेडियस ऑफ द स्फेरिकल सरफेस ऑफ विच द गिवन मिरर इज पार्ट इज कॉल्ड रेडियस ऑफ कर्वेचर। इसको नोट डाउन करके लो। ओके, किया नोट डाउन? अभी आगे जाते हैं। ये दो बन गया आपका, सेंटर ऑफ कर्वेचर मिल गया, रेडियस ऑफ कर्वेचर भी मिल गया। अभी आगे जाते हैं। अब ये जो है ये इसको बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। इसका स्पेलिंग देखो, ये खाली यूनिक स्पेलिंग है जहां पे हम प्रिंसिपल, अपना प्रिंसिपल जो है स्पेलिंग स्कूल के प्रिंसिपल वो यूज कर, बाकी में अपना प्रिंसिपल वगैरह वो पी एल ही लिखते हैं यहाँ पे पी ए, बिकॉज वो इंपॉर्टेंट होता है। जैसे हर स्कूल के प्रिंसिपल होते हैं जो मेन इंपॉर्टेंट होते हैं उसके लिए, हाँ, तो वही पार्ट ये रोल ये निभाता है। ये जो प्रिंसिपल एक्सिस है, सो हाउ वी कैन डिफाइन द प्रिंसिपल एक्सिस? वी कैन डिफाइन द प्रिंसिपल एक्सिस एज इट इज एन इमेजिनरी एक्सिस पासिंग थ्रू द सेंटर ऑफ कर्वेचर along the diameter of the spherical surface making two equal part of the lens or part of the mirror. It is an imaginary axis along the नहीं तो डायरेक्टली उसको अलॉन्ग नहीं बोलते, इमेजिनरी एक्सिस पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड मेकिंग टू इक्वल पार्ट्स ऑफ गिवन मिरर। अब ये जो डेफिनेशन है वो पर्सन टू पर्सन थोड़ा थोड़ा चेंज हो सकते हैं, थोड़ा आपका एनसीईआरटी में थोड़ा उसको ऐसा घुमा फिरा के बता सकते हैं। सो अकॉर्डिंग टू माई परस्पेक्टिव आपको समझने के लिए
और ये डेफिनेशन, डेफिनेशन तो डेफिनेशन है, साइंस में आपको मालूम है, जिसमें उसका पूरा प्रॉपर्टीज आ जाए उसको बोलते हैं हम डेफिनेशन। तो जैसे हमने बीच में किसी ने मेरे को पूछा था अबाउट प्रॉपर्टीज ऑफ लाइट, आई वॉज क्वाइट ईगर टू गेट दैट इंफॉर्मेशन, प्रॉपर्टीज एंड फेनोमेनॉन, वो अच्छा डिस्कशन हुआ था हमारा, स्टूडेंट का नाम नहीं लेता हूँ मैं। तो स्टूडेंट ने पूछा था आपके में से है, सर वो तो फिनोमेनॉन है ना, मतलब ये स्टूडेंट पढ़ता है, नहीं तो डाउट वगैरह किसी को पूछता है, दैट इज द करेक्ट थिंग। जो हैपन होता है उसको बोलते हैं फिनोमेनॉन, द फैन इज मूविंग, द सरफेस इज ग्लोइंग बिकॉज ऑफ लाइट, फिनोमेनॉन। वैसे आपके जो रिफ्लेक्शन है, रिफ्रैक्शन है, ये ऑकर होते हैं, उसको फिनोमेनॉन बोलते हैं, बराबर है। प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टीज किसको बोलते हैं, लाइट ऑलवेज ट्रैवल इन स्ट्रेट लाइन, उसको सबको प्रॉपर्टी बोलते हैं, ये किसी ने मेरे को पूछा था। तो लेकिन अभी अपने इस स्टेज के लिए हम उसको कंसीडर कर सकते हैं, आपको सिखाने के लिए हम उसको एज अ प्रॉपर्टी बोल सकते हैं, आई नो दैट इट इज अ फेनोमेनॉन। जस्ट लाइक दैट समवेयर इन द डेफिनेशन ऑल्सो, समवेयर हियर एंड देयर यू मे डू, नो प्रॉब्लम, बट वॉट एवर देयर प्रॉपर्टीज दे शुड कम इन दैट डेफिनेशन। सो इट इज द इमेजिनरी एक्सिस passing through center of curvature, it is the imaginary axis passing through the center of curvature and making two equal parts of the given mirror, it is called as a principal axis. ban gaya apna, iske baad mein hum jate hain, iske liye kuch notation nahi rehte, jo axis banate usko hi hum principal axis bol dete hain. number 4 jo hota hai, number 4 mein aayega aapka pole, kya aayega pole, पोल क्या होता है, ये होता है, इसको बोलते हैं पोल, मतलब क्या हो गया, पोल क्या बन गया, इट इज द पॉइंट एट द सेंटर ऑफ द मिरर, सेंटर ऑफ द मिरर मतलब जो मिरर आपको मिलेगा ये इधर से दिख रहा है, लेकिन आपने ऐसे देखा तो ऐसे दिखेगा ना आपको मिरर, तो उसका जो सेंटर में रहेगा ये ऐसा ऐसा दिखेगा मिरर। तो ये मेरा सपोज ये मेरा स्फेरिकल मिरर है, स्फेरिकल दिख नहीं रहा है लेकिन है देखो, तो उसको अभी उसके सेंटर पे अंदर जो रहेगा वो क्या जाएगा, उसके बीच में से, उसमें से आपका प्रिंसिपल एक्सिस चला जाएगा, बराबर, और वो आपके मिरर के दो पार्ट बनेगा। ओके, सो पोल इज अ पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस, ओके, और इट इज अ पॉइंट एट द सेंटर ऑफ द मिरर थ्रू विच द प्रिंसिपल एक्सिस गो। ओके, तो आपको जैसे डेफिनेशन बनाना है उसका बना सकते हो, एक्सप्लेनेशन के लिए मैंने आपको बताया। सो इट इज अ पॉइंट एट ज्योमेट्रिक सेंटर of mirror acting on through which principal axis passes, it's called as pole. तो pole क्या होता है, mirror के ऊपर एक point रहता है, वो क्या बनाएगा, जैसे प्रिंसिपल एक्सिस आपके दो पार्ट बनाता है मिरर के, वैसे वो दो पार्ट बनाएगा। सो इट इज पॉइंट ऑन द ज्योमेट्रिक सेंटर, उसके ज्योमेट्रिक सेंटर पे जो पॉइंट बनेगा, कैसा पॉइंट, जिस पॉइंट से अपना प्रिंसिपल एक्सिस जाता है उसको बोलते हैं हम पोल, दैट इज कॉल्ड एज द पोल। तो दीज आर फोर इंपॉर्टेंट डेफिनेशन, हाउ मेनी, फोर इंपॉर्टेंट डेफिनेशन। इसके बाद दो तीन डेफिनेशन आती है, एक डेफिनेशन मतलब उसको बोलते हैं आपका फोकल लेंथ और फोकस बोलते हैं, फोकल लेंथ उसके बाद में आता है। ओके, तो उसके उसको कभी कभी कोई कोई लोग किसी किसी बुक में प्रिंसिपल फोकस भी बोलते हैं, तो इंपॉर्टेंट है, फोकस भी बोला तो भी चलता है। तो फोकस इसके बाद हम करेंगे फोकस, अभी हम फोकस कब बोलते हैं, आपको फोकस करने के लिए बोलेगा कोई, मतलब क्या है, आपको जो दिया है उसके ऊपर कॉन्सेंट्रेट करो, इधर उधर मत देखो। फोकस का मतलब क्या हुआ, आपको जो डेटा दिया है उसको पढ़ो, उसके ऊपर कॉन्सेंट्रेट करो, फोकस करो, फोकस करो, मतलब इधर उधर मत देखो, आगे
सामने देखो, पीछे मत देखो, इधर मत देखो, इधर मत देखो, दिमाग में पूरा उसको दौड़ाओ। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? सो फोकस का मतलब क्या है, कहीं से भी मेरा इंसिडेंट रे आ रहा है, और ये समझो मेरा मिरर है, यहां पे अगर मेरा इंसिडेंट रे आ रहा है कैसा, दूर के सोर्स से, सो द सोर्स विच इज एट हायर लार्जर डिस्टेंस फ्रॉम द मिरर, तो वो कैसे आएगा, मैंने बताया था बीम कैसे दिखता है, सोर्स अगर आपके मिरर से या किसी से भी लंबा चल रहा है, फार अवे है, तो जो सोर्स से रे आती है दे विल बी पैरेलल टू ईच अदर। सो इफ द टू पैरेलल रेज आर इंसिडेंट ऑन द मिरर, देन फॉर कॉनकेव मिरर इट इज अ पॉइंट एट विच ऑल द रिफ्लेक्टेड रेज ऑफ द पैरेलल रेज विल मीट एंड दैट विल बी द सिंगल पॉइंट। ओके, सो उसको हम डिफाइन कैसे कर सकते हैं, इट इज अ पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस वेयर द रिफ्लेक्टेड रेज फ्रॉम द मिरर, द रिफ्लेक्टेड रेज फ्रॉम द मिरर मीट। ओके, इट इज अ कॉमन पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस, यूनिक कॉमन पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस एट विच द रिफ्लेक्टेड रेज फ्रॉम द मिरर विल मीट ईच अदर। ओके, विल इंटरसेक्ट ईच अदर, लेकिन कंडीशन कौन सा चाहिए, फॉर द गिवन पैरेलल रेज। ओके, सो इट इज द पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस, इट इज द पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस at which the reflected rays of incident parallel rays इसको बोलते हैं, इट इज द पॉइंट बोलते ना, इट इज द यूनिक पॉइंट, ऐसे भी बोल सकते हैं, इट इज द यूनिक पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस एट विच द रिफ्लेक्टेड रेज ऑफ इंसिडेंट पैरेलल रेज मीट और इंटरसेक्ट, इंटरसेक्ट भी बोल सकते हैं, मीट नहीं तो उसको इंटरसेक्ट भी बोल सकते हैं। तो फोकस, इट इज अ पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस वेयर द रिफ्लेक्टेड रेज मीट। यहां पे ज्योमेट्रिकली कैसे होता है, अपना जो फोकस होता है इट इज एग्जैक्टली मिडवे बिटवीन द सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड पोल, तो इसका ही डेफिनेशन हम अलग अलग भी बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं अब दिखाते हैं, अभी ये प्रिंसिपल एक्सिस है इसको हटा देता हूं, अभी हम फोकस का डेफिनेशन नंबर टू देते हैं। फोकस का ऐसे भी डेफिनेशन कर सकते हैं, एकदम सिंपल है, ये आपको अच्छा लगेगा, सर बोलेंगे ये अच्छा है डेफिनेशन, और यही डेफिनेशन मैं दूसरा बोलूं, इट इज द पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस, देखो इट इज द पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस एग्जैक्टली मिडवे बिटवीन सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड पोल। तो फोकस क्या होता है, फोकस ये पॉइंट होता है आपका, वो प्रिंसिपल एक्सिस पे होता है, प्रिंसिपल एक्सिस पे होता है, और वो कहां पे होता है, बिटवीन द सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड पोल, लेकिन कैसे, एग्जैक्टली मिडवे। तो एकदम सिंपल डेफिनेशन बन गया, आपको लिखने के लिए ये डेफिनेशन अच्छा हो जाएगा, ये क्या बताएगा, उसका प्रॉपर्टी बताएगा। तो फोकस का डेफिनेशन कैसे बनेगा, ये मैंने ऊपर लिखा है, ये वाला डेफिनेशन आप पढ़ो, ये वाला डेफिनेशन क्या है, इट इज द पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस, तो फोकस मतलब वो प्रिंसिपल एक्सिस पे ही है, इधर उधर नहीं है, ये पहली बात होगी, इट इज द पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस, और क्या है, इट इज द पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस एग्जैक्टली मिडवे
दोनों के बीच में, किन दोनों के बीच में? एग्जैक्टली मिडवे बिटवीन द सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड द पोल. ये बन गया अपना डेफिनेशन ऑफ द फोकस, बन गया. इसके बाद में क्या है, इसका प्रॉपर्टी क्या है? तो फोकस ऐसा पॉइंट है कि अगर फोकस इज दैट पॉइंट इफ द पैरेलल रेज कमिंग ऑन द कॉनकेव मिरर. अभी यहां पे कॉनकेव मिरर है इसलिए मैं कॉनकेव मिरर बता रहा हूं. पैरेलल रेज कमिंग फ्रॉम ऑन द कॉनकेव मिरर, दे विल ऑल गेट रिफ्लेक्टेड एट सिंगल पॉइंट. जो रिफ्लेक्ट हुआ होगा वो कहां पे जाएगा? उसी पॉइंट पे जाएगा, उसको बोलते हैं फोकस. मतलब आपको दिखाने के लिए इधर ही दिखा के रखता हूं. अगर यहां से पैरेलल रे आ रहे हैं, यहां से दो पैरेलल रे आ रहे हैं, दे विल गो थ्रू द फोकस एंड फोकस ओनली. तो इट इज अ पॉइंट एट विच द रिफ्लेक्टेड रे विल इंटरसेक्ट प्रोवाइडेड द इंसिडेंट रेज आर पैरेलल टू ईच अदर. ये तीसरा डेफिनेशन बना दें, इसका ही एडवांस डेफिनेशन बना दें. क्या? इट इज अ पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस एग्जैक्टली मिडवे बिटवीन द सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड पोल एट विच द रिफ्लेक्टेड रेज फ्रॉम कॉनकेव मिरर इंटरसेक्ट ईच अदर प्रोवाइडेड इंसिडेंट रे आर पैरेलल. इसमें सब बन गया, उसका डेफिनेशन भी बन गया, उसका प्रॉपर्टीज भी बन गया, कहां पे है लोकेशन भी बन गया. तो आपको ध्यान में रखने के लिए ऐसे भी बना सकते हो. कैसे बनाएंगे? एक बार फिर को वापस उसको बनाते हैं. कैसे बनाएंगे? इट इज अ पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस, इट इज अ पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस एग्जैक्टली मिडवे बिटवीन सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड पोल एट विच द रिफ्लेक्टेड रेज फ्रॉम द कॉनकेव मिरर इंटरसेक्ट ईच अदर प्रोवाइडेड इंसिडेंट रेज आर पैरेलल टू ईच अदर. बन गया. तो डेफिनेशन बनाने में कुछ ज्यादा वक्त नहीं लगता है, आपको ये समझ में आया होगा. सो आई विल सजेस्ट यू टू नोट डाउन दैट. ओके, कर लिया नोट डाउन? स्क्रीनशॉट ले लो, नोट डाउन करो. बन गया. अभी हम देखेंगे कॉनकेव मिरर में, नहीं तो स्फेरिकल मिरर में. पहले तो कॉनकेव मिरर में देखते हैं. कॉनकेव मिरर में एग्जैक्टली क्या होता है, व्हाट हैपेंस इन द कॉनकेव मिरर, सो दैट हम ये सरफेस पे अलग अलग टाइप के रिफ्लेक्टेड पाते. अगर ये प्लेन मिरर होता ऐसा होता, इधर से लाइट आया इधर चला गया, इधर से आया इधर चला गया, इधर से आया इधर चला, ठीक है. बट कॉनकेव मिरर में, मतलब स्फेरिकल में ऐसा नहीं होता है. जो कुछ है उसके अलग अलग केसेस होते हैं, तो वो भी बताते हैं. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? वो बताने के लिए थोड़ा सा इंतजार करो, मैं इसको हटा देता हूँ. ये पहले आप नोट डाउन करो. आई विल सजेस्ट यू टू नोट डाउन, आई विल बी असाइड. प्लीज नोट डाउन दिस, टेक अ स्क्रीनशॉट एंड आफ्टरवर्ड्स अगेन यू रीड इट. ओके, चलो तो भी दिखाते हैं कैसे क्या होता है. तो अभी आपको बताते हैं हाउ रिफ्लेक्शन हैपन्स एक्चुअली. तो फिर से अपन को डायग्राम बनाना पड़ेगा. तो आज हम कॉनकेव के लिए ये कैसे रिफ्लेक्शन होता है ये देखते हैं, और इसके बाद हम रुकेंगे. एंड देन टुमारो मींस नेक्स्ट लेक्चर वी विल गो फॉर कॉन्वेक्स मिरर एंड देन वी विल गो फॉर सम केसेस. ओके, मेरा डायग्राम बन गया. इसको डॉट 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 करते हूं. सपोज ये मेरा स्फेरिकल सरफेस है ना, और यहां पे सपोज मैंने इसको मिरर में कन्वर्ट किया इसको यहां पे. सो दिस विल बी माय मिरर. तो बेटा सपोज मेरा इंसिडेंट रे यहां पे आ रहा है, सपोज इरिस्पेक्टिव ऑफ एवरीथिंग. ओके, तो मैं क्या करूंगा, पहले इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर बाकी सब चीजें बना के रखता हूं. ये बन गया मेरा सी,
ये बन गया आर, ये बन गया मेरा एफ, और इसको क्या बताऊं पी, और यहां पे कहीं तो ये आ रहा है। तो इसके लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, इस सरफेस को नॉर्मल बनाना है इस पॉइंट में। तो नॉर्मल बनाने के लिए ये जो सरफेस बन गया है इस पॉइंट में अगर नॉर्मल बनाना है तो पहले मेरे को निकालना पड़ेगा टेंजेंट। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? टेंजेंट बनाना पड़ेगा और उस टेंजेंट को बाद में नॉर्मल बनाना पड़ेगा। तो इस पॉइंट को हम अगर हमने टेंजेंट बनाया ऐसा, तो ये बन गया मेरा टेंजेंट, तो उसको हम नॉर्मल बोलेंगे। तो क्या होता है, आपको ज्योमेट्री में प्रॉपर्टी होता है, ये ध्यान में रखना है आपको, वेरी इंपॉर्टेंट। ये बताता हूं और मैं रुक जाता हूं, ये आपको आज करके देखना है और इसका स्टडी करना है। ज्योमेट्री में प्रॉपर्टी क्या है, तो जो आप टेंजेंट बनाते हो, टेंजेंट टू एनी पॉइंट, फिजिक्स पढ़ना है तो बेटा मैथ्स आना पड़ेगा मेरे को, आपको भी। हाँ मैं भी एमएससी फिजिक्स हूँ लेकिन मैथ्स तो मेरे को आना पड़ेगा, नहीं आएगा तो ये मैं नहीं दिखा पाऊंगा। बेसिक चीजें आपको आनी चाहिए, जैसे मेरे को वैसे आपको। तो आपका जो सर्कल है उसको किसी भी पॉइंट पे अगर आप टेंजेंट बनाते हो, इफ यू आर मेकिंग अ टेंजेंट एट एनी पॉइंट ऑन द सर्कल, देन द नॉर्मल टू दैट पॉइंट विल बी अलोंग द रेडियस, इट विल बी नॉर्मल ना, सो इट विल बी, हाँ इस पॉइंट पे बनाएंगे ठीक है नो प्रॉब्लम, इस पॉइंट पे बनाओगे ठीक है नो प्रॉब्लम। तो यहाँ पे ये मेरा नॉर्मल है, यहाँ से चला जाएगा। तो यहाँ पे जिस भी पॉइंट पे हम नॉर्मल बनाते हैं आपको ध्यान में रखना है वो नॉर्मल कहाँ से जाएगा, दैट विल ऑलवेज गो थ्रू द सेंटर ऑफ कर्वेचर। यहाँ पे समझ गए, तुम्हारा इंसिडेंट एंगल कितना बन गया, एंगल मेड बाय इंसिडेंट रे विद द नॉर्मल, समझ गए। तो वैसे अपना अभी रिफ्लेक्टेड रे कहीं पे भी चला जाएगा, तो ये मेरा रिफ्लेक्टेड रे चला गया, तो ये बन गया आर। और अभी अगर मैंने आपका जो केस था, कौन सा केस था, पैरेलल रेज कमिंग ऑन द मिरर सरफेस, तो इसको अगर मैं इसको पैरेलल बताऊं तो क्या हो जाएगा, देखो अभी ये मेरा फोकस है और ये दो पैरेलल रे आ गए, सपोज नहीं तो एक पैरेलल ले लेता हूं, ये पैरेलल रे यहां पे आ गया, तो यहां से इसको जोड़ता हूं, ये बन गया इसका नॉर्मल, आपको अभी भी मालूम है। तब ये क्या बन गया, ये अगर आई बन गया, ये भी आई बन जाएगा, टू स्ट्रेट लाइन ट्रांसवर्सल है ना, कट किया दो स्ट्रेट लाइन है। तो मैं क्या बोलना चाहूंगा, ये जो एंगल बनेगा और ये एंगल बनेगा ये सेम रहेगा ना बेटा, थोड़ा बड़ा वाला बना के दिखाता हूं, एडजेसेंट एंगल ना, ये देखो ये एंगल और ये एंगल, तो ये एंगल सेम रहेगा, बराबर है। तो अभी आपका आर जो है वो बनाने के लिए आपका जो रे जाएगा वो हाफ वे जाएगा, ये आर, ये हम प्रूव कर सकते हैं बाय टेकिंग दिस टू, इसको स्ट्रेट बनाएंगे, ये छोटा वाला ट्रायंगल, ये बड़ा वाला ट्रायंगल। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? तो ये आई प्लस आर बन जाएगा, ये भी आपका आई प्लस आर बन जाएगा टोटल, और ये दो ट्रायंगल को लेके हम दिखा सकते हैं कि वॉट एवर इज द पैरेलल रे कमिंग दैट विल गो थ्रू द मिड वे बिटवीन द सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड पोल, उसको बोलते हैं फोकस। तो दिस इज द वे इन विच एक्चुअल द रे गेट्स रिफ्लेक्टेड फ्रॉम द कॉनकेव मिरर, कॉन्वेक्स में भी ऐसी चीज होती है। तो टूडे फ्रेंड्स वी हैव सीन all the properties follow all the definitions about the spherical mirrors, that is the pole, pehle kya sikha, center of curvature, it is the center of the sphere of which the given mirror is a part, isko bolte hai center of curvature, iske baad mein radius, it is the radius of curvature, matlab it is the radius of the spherical surface for which our mirror is a part। तीसरा बताया पोल का प्रिंसिपल एक्सिस, इट इज इमेजिनरी लाइन अलोंग द
along the say nahi to along nahi bolte passing through the center of curvature and passing making the two equal parts of the mirror. That is what usko bolte principal axis. Pole, pole point kahan pe hota hai? Mirror pe hota hai, exactly at the geometric center of the mirror through which the principal axis pass. बाद में फोकस लिया, फोकस कैसे, फोकस का पूरा डेफिनेशन, एक डेफिनेशन से काफी है. कौन सा डेफिनेशन? इट इज द पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस एग्जैक्टली मिडवे बिटवीन सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड पोल. और इसके बाद में हमने सीखा है हाउ एक्चुअली द रेज गेट्स रिफ्लेक्टेड फ्रॉम द मिरर. इन द टुमारोज लेक्चर मीन्स इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल स्टडी द प्रॉपर्टीज सेम फॉर द convex mirror and then we will go for sign convention, rules of image formation, image कैसे बनती है, एक एक point करके हम जाएंगे. थोड़ा इसके बाद थोड़ा हम speed पकड़ लेंगे, अभी तक हमने speed नहीं पकड़ा है क्योंकि छोटी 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 चीज़ें आपको ध्यान में आनी चाहिए. एक बार हमने speed पकड़ा तो आपने वो match करना चाहिए. तो इस week में भी मैंने ज़्यादा speed नहीं पकड़ा है, जितना possible है. स्पीड बनाने से अच्छा है एक आध वीडियो एक्स्ट्रा दे दूंगा, आपका काम बढ़ जाए. सो अभी तक नहीं दिया है, अभी थोड़ा थोड़ा करना पड़ेगा क्योंकि अपने को सिलेबस भी आगे लेके जाना है. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? तो आज के लिए इसको पूरा करो इफ पॉसिबल इन बिटवीन. फॉर नेक्स्ट आई मे गिव यू टू वीडियोज. आई डोंट प्रॉमिस यू अबाउट दैट, डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन वी विल डू दैट. सो टुडे वी शैल स्टॉप हियर. थैंक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग दिस. इसको दो तीन बार फिर से देखो. इफ़ यू आर हैविंग एनी क्वेरी, क्वेरी के लिए मेरे को कुछ प्रॉब्लम नहीं है. लिसन लिसन वंस, क्वेरी कितने भी पूछो ओके, देर इज नो टू वरी फॉर द क्वेरीज. ओके, थैंक यू, थैंक्स अ लॉट, बाय.